हेलो गाइस, नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बाहुबली 2 धमाका। देखिए गाइस, बाहुबली 2 धमाका। आज हम आपके लिए लेके आए हैं बाहुबली 2 धमाका, जिस पे खयाना प्रिंट 100 रुपये भी निकल सकते हैं, इयररिंग निकल सकते हैं, नेकलेस निकल सकता है, वो तो 50 रुपये भी निकल सकते हैं। देखिए दोस्तों, बाहुबली 2 धमाका खयाना बना हुआ है। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। इसको ओपन कर लेते हैं। देखते दोस्तों इसमें क्या निकलता है। तो दोस्तों इसको काट लिया है। इसमें दोस्तों कुछ दिख रही है तो फटा हुआ चीज़। दोस्तों इसको बाहर निकाल लेते हैं। दोस्तों इसमें एक तो क्या बात है दोस्तों, वाह दोस्तों कितनी बढ़िया चॉकलेट निकली है। तो दोस्तों इसमें चॉकलेट निकली है। एक से दोस्तों रख लेते हैं। देखिए दोस्तों, डियो कोकोनट। देखो दोस्तों, डियो कोकोनट की चॉकलेट निकली है दोस्तों, कितनी बड़ी है। ठीक है तो और दोस्तों इसके अंदर एक ये टॉयज निकला है दोस्तों। इसको ओपन कर लेते हैं दोस्तों। ये कैसा टॉयज है, इसको निकाल के देखते हैं दोस्तों। ये फटा हुआ ये दोस्तों। एक सेकंड दोस्तों, ये वाला टॉयज निकला दोस्तों। इसे यहाँ से फूंक मारते हैं तो ये ऊपर की तरफ होता है। फिर उसको रख देते हैं। दूसरा पैकेट ओपन करते हैं दोस्तों, इसमें क्या निकलता है। ये दोस्तों इसको नीचे डाल लेते हैं। वाह दोस्तों, में कच्चा आम। इसमें दोस्तों टॉफी निकली है, कच्चा आम। देखिए दोस्तों, एक नहीं दोस्तों, दो नहीं दोस्तों, तीन नहीं दोस्तों, चार टॉफी निकले दोस्तों। 5 रुपये इसकी प्राइस है दोस्तों। और दोस्तों देखो, अमेजिंग, क्या बात है दोस्तों, मज़ा आ गया दोस्तों आज तो। देखिए दोस्तों, क्या डिजाइन है गाड़ी की, क्या अमेजिंग गिफ्ट निकला है। वाह दोस्तों, मज़ा आ गया। इसको यहाँ रख लेते हैं दोस्तों। ये टॉफी निकली है, इनको भी रख देते हैं। नेक्स्ट पाउच ओपन करते हैं दोस्तों। बाहुबली का 5 रुपीज़ प्राइस है दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अच्छा लगे तो लाइक एंड दोस्तों में शेयर जरूर करें। इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए दोस्तों इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये देखो दोस्तों, ओ माय गॉड दोस्तों, देखो फिर वही चॉकलेट। ये चॉकलेट दोस्तों 5 रुपीज़ की आती है। मार्केट में हम लेंगे तो ये 5 रुपये की चॉकलेट आती है दोस्तों। ये देखो दोस्तों, इसका दोस्तों टायर बाहर निकला हुआ। ये देखो, इसको दोस्त टायर को डाल देते हैं। ये देखो दोस्तों, ये टायर को डाल लिया है। ये टायर भी बाहर निकला हुआ दोस्तों, इसको भी डाल लेते हैं दोस्तों। अमेजिंग, देखिए दोस्तों, क्या बाइक निकल दोस्तों, मजा आ गया दोस्तों। देखो ठीक है दोस्तों, इसको रख लेते हैं। नेक्स्ट पाउच ओपन करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए आप लोगों का। ये लो दोस्तों, इसको भी आपने काट लिया है। देखते दोस्तों इसमें क्या निकलता है। ये लो दोस्तों, इसको भी बाहर निकाल लिया है।
ओह दोस्तों ये गीली हो गई है, वही चॉकलेट है लेकिन दोस्तों ये बनावट देखो दोस्तों इसकी अलग है। देखो ये ऐसे पैक की हुई है और ये दोस्तों ये ऐसे पैक की हुई है। दोस्तों मैं आपको इसको बाहर निकाल के बता था, लेकिन दोस्तों ये पूरी गीली हो रही है दोस्तों। इसको दोस्तों ये रख लेते हैं। और दोस्तों टॉयज निकालते हैं दोस्तों। टॉयज दिखाता हूँ आपको, इसमें टॉयज क्या निकला है। ये देखिए दोस्तों, इसको तोड़ लेते हैं दोस्तों। ये देखो ये दोस्तों, देखो दोस्तों अमेजिंग। देखो दोस्तों लगा दिखाता। वाह दोस्तों मज़ा आ गया आज। देखो कितने अच्छे अच्छे गिफ्ट निकल रहे हैं। इसके वजह से दोस्तों यहाँ पर दूसरा पैकेट ओपन करते हैं दोस्तों। बाहुबली 2 कुछ धमाका का नेक्स्ट पैकेट ओपन करते हैं दोस्तों। इसमें क्या निकलता है ये दोस्तों, इसको अपन ने कट कर लिया है। ये देखिए दोस्तों, इसमें भी वाह ओह माय गॉड दोस्तों, इसमें दोस्तों निकली है मच कैंडी निकली दोस्तों, इसमें टॉफी निकली। देखिए दोस्तों इसमें एरोप्लेन निकली है दोस्तों। इस एरोप्लेन का एक टायर भी नहीं है, तो कितने अमेजिंग है। वाह दोस्तों देखो, और 4 निकली अपने टॉफी 1 2 3 4। नेक्स्ट पाउच ओपन करते दोस्तों। बाहुबली 2 धमाका का नेक्स्ट पाउच ओपन करें दोस्तों। देखते दोस्तों इसमें अपने को क्या गिफ्ट मिलता है। ये दोस्तों ओपन कर लिया है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, वाह एक और चॉकलेट दोस्तों। इसमें दोस्तों एक चॉकलेट नहीं है दोस्तों, इसमें 2 चॉकलेट है। और दोस्तों 2 निकली है पेंसिल। देखिए दोस्तों 2 निकली है पेंसिल। पेंसिल में रख देते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये इसमें जो दोस्तों एक ही चॉकलेट है, कोकोनट की है, डियो लिखा हुआ है इस पे। और संडे कंपनी से है, ये संदीप कंपनी से है, या कुछ दिख नहीं रहा दोस्तों इस पे। ठीक है, ये एक चॉकलेट है इसमें दोस्तों। इसकी पैकिंग ऐसी है। और दोस्तों इसमें दोस्तों देखो दोस्तों, थोड़ी ये चिकनाहट से हो रही है इसमें। देखो इसमें दोस्तों 2 चॉकलेट हैं। देखो दोस्तों इसको रख देते हैं दोस्तों। नेक्स्ट पाउच ओपन करते हैं। बाहुबली 2 धमाका JN कंपनी से है दोस्तों ये, और इसकी प्राइस ओनली 5 रुपीज़ है। और दोस्तों अमेजिंग गिफ्ट एंड टॉयज निकल रहे हैं दोस्तों। खाने की भी चीज़ें दोस्तों बहुत अच्छी दे रहा है। ये दोस्तों मैंने कट कर लिया है दोस्तों। इसमें देखते दोस्तों, वाह दोस्तों पैसे निकले दोस्तों इसमें 2 रुपीज़। एक चॉकलेट निकले दोस्तों इसको भी मैं आपको बाहर निकाल के दिखाई देता हूँ दोस्तों, कैसी चॉकलेट है। देखिए दोस्तों, प्लेट ले लेता हूँ दोस्तों, ट्रे ले लेते हैं। ये देखो दोस्तों, देखो दोस्तों क्या मस्त, देखो कोकोनट की चॉकलेट दोस्तों। टेस्ट करता हूँ दोस्तों कैसी लगती है। वाह दोस्तों नाइस। पैकिंग बहुत बढ़िया में दी इन्होंने। और दोस्तों ये अपने 2 रुपीज़ का कॉइन भी निकला है। देखो दोस्तों मज़ा आ गया। इसको दोस्तों ये रख देते हैं। बाहुबली 2 का नेक्स्ट पाउच ओपन करते हैं दोस्तों। इसमें अपने को क्या देखने को मिलता है। ये दोस्तों ओपन कर लिया है। वाह वाह दोस्तों 10 रुपीज़। दोस्तों मैं सोच रहा था ये ओनली 5 रुपीज़ की आती है, लेकिन दोस्तों ये 10 रुपीज़ की है। इस पर प्राइस भी लिखी हुई है दोस्तों। देखो दोस्तों इसको भी बाहर निकाल के दिखाता हूँ दोस्तों मैं आपको।
ये ट्रे ले लिया अपन ने दोस्तों। देखो देखिए दोस्तों, 2 चॉकलेट निकले दोस्तों इसमें। 8 रुपीज़ की प्राइस है। इसको दोस्तों रख देते हैं, देखते हैं उसमें क्या टॉयज निकला। अपने टॉयज भी बताते हैं। ये देखो दोस्तों, सेम टॉयज निकला है दोस्तों ये दोस्तों। इसको रख देते हैं। नेक्स्ट बाहुबली 2 का पाउच ओपन करते हैं दोस्तों। इसमें अपने को क्या मिलता है देखते हैं। ये दोस्तों मैंने कट कर लिया है। ये लो दोस्तों, वाह ये निकला दोस्तों। और दोस्तों इसमें निकली है अपने 4 टॉफ़ी कच्चा बादाम। कच्चा बादाम नहीं दोस्तों, कच्चा आम। सॉन्ग चल रहा है कच्चा बादाम का दोस्तों, इसलिए मैं कच्चा बादाम का आ गया। कच्चा आम की दोस्तों इसमें टॉफ़ी निकली 4। और दोस्तों ये देखो दोस्तों, इसमें गेम निकला है। गेम खेलने का दोस्तों ये, इनको सबको यहाँ इकट्ठा करके यहाँ लाना पड़ता है दोस्तों। इतना नाइस। ठीक है दोस्तों, इसको रख देते हैं दोस्तों। लास्ट पैकेट बचा दोस्तों अपना बाहुबली 2। दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें, जो आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ये दोस्तों इसको काट लिया है। देखते दोस्तों इसमें क्या निकलता है। ये लो दोस्तों, ये इसको बाहर निकाल लिया दोस्तों। तो देखिए 2 रुपीज़ का पॉइंट निकला दोस्तों इसके अंदर, 2 रुपीज़। और 2 इसमें निकली है दोस्तों दोस्तों 2 रुपये कोई निकला है। सेम स्काई क्लस, इसमें से ये निकली है 2 दोस्तों। इसको निकालता हूँ बाहर दोस्तों। देखो दोस्तों, ये जेली टाइप की है दोस्तों। जेली टाइप की चॉकलेट है दोस्तों। ये 2 चॉकलेट है दोस्तों, जेली टाइप की है ये। इसको ये रख देते हैं दोस्तों। इसमें 2 रुपये निकले हैं। 2 चॉकलेट निकली है। इसमें 4 कच्चा बादाम निकले हैं टॉफ़ी। ये निकला है गेम खेलने का। ठीक है दोस्तों, ये चॉकलेट निकली है दोस्तों, 10 रुपीज़ की प्राइस है। ये टॉयज निकला है। एक 2 रुपये का कॉइन निकला है दोस्तों। चॉकलेट निकली है। ये चॉकलेट भी दोस्तों, इस पर दोस्तों प्राइस नहीं लिखी हुई है। ये भी दोस्तों 10 रुपीज़ की है। और दोस्तों 2 निकली है पेंसिल कलर पेंसिल, 2 कलर पेंसिल निकले दोस्तों। फिर एक चॉकलेट निकली है। एक टॉयज निकला है। कच्चा आम की 4 ये निकली है, कैंडी वगैरह क्या बोलते हैं इसको। और दोस्तों ये इसमें टॉयज निकला है। ये भी चॉकलेट निकली है। और ये मोटरसाइकिल निकली है इसमें एक दोस्तों। कोकोनट की ये भी चॉकलेट है। और ये बंदूक निकली है दोस्तों। और ये एरोप्लेन। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करें।